अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अख्तर तुसरी पे यूट्यूब चैनल ट्रैक्टर चक दा वन थोड़ा भरा थोड़े वास्ते एक 2008 मॉडल 640 घिन के आ गया। सस्ता ट्रैक्टर है, बिल्कुल साफ सुथरा मैकेनिकल इंजन गियर इसका पूरा टायर अद्धे जेनवन ट्रैक्टर है। जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करो सो, लाइक तो शेयर, फेसबुक पेज फॉलो करो सो, लाजमी वीडियो देख सो क्योंकि वीडियो 2-3-4 दिन नए बढ़ा संगे एक मसला आई कि साढ़े को जी बिजली है वो कौन आई मौजूद, इस वजह तो असा जवाब ना दे संगे। बाकी तुसा मुकम्मल वीडियो देखो, इंशाल्लाह थोड़ा मज़ा आसी। चीज़ साफ सुथरी सी। ट्रैक्टर 2008 मॉडल है, नंबर लगो है। ट्रैक्टर बड़ा जेनवन हालत खला। टायर तकरीबन 10-11 ने। इंजन गियर सीधा पूरा सलफ स्टार्ट ते मैकेनिकल बिल्कुल चंगा साफ सुथरे अच्छी कंडीशन दे विच। तुसें नाल रसो वीडियो मुकम्मल देख सो। छोटी वीडियो सारी डिठी करो, अगे पिछे न करे सो क्योंकि नंबर देंदा पे, लोकेशन दसंदा पे ते कीमत दसंदा पे। इस ट्रैक्टर का जेड़ा रंग खड़ा है अपना खड़ा है। 8 मॉडल है ते रत्ता ट्रैक्टर है, खूबसूरत ट्रैक्टर है, प्यारा ट्रैक्टर है। 8 मॉडल ते कीमत दसना, कीमत थोक चंगी लगे तो आके गिन सकते वे, देख सकते वे। ट्रैक्टर थोड़े सामने आ गया। बाकी लोकेशन दसना, तुम लोकेशन ते आ सकते वे। मेरी तकरीबन अपनी वीडियो होंगी, आप डीलिंग करे ना ट्रैक्टर लैके देना ना, क्योंकि असा किसी दी फेसबुक तो तस्वीर वगैरह ना चाह कर लेंदे। जी चीज़ साढ़े को मौजूद होंगी उस लैने, कीमत दसने ते भाइयों घिना के देना। काफ़ी दोस्त मेरे दूर तो आने ट्रैक्टर लैके वेंदे। इंशाल्लाह कदा उन्होंने मसला नहीं बड़ा तो इंशाल्लाह न बढ़सी। तो ट्रैक्टर थोड़े सामने, कंडीशन थोड़े सामने, टायरां की कंडीशन थोड़े सामने, रेम थोड़े सामने। बाकी छड़ा ट्रैक्टर पिछे फ्रेम लगा पे को ना मिलसी। जेड़ा ट्रैक्टर खड़ा है छड़ा साफ सुथरा ये थोक मिल वैसी। तुस मैंने रबता कर सो, आवे सो तो घिन वैसो। चीज़ बिल्कुल साफ है। तो लोकेशन तो नहीं दसा देव कि ज़िला बखर इलाका नवा जंडा वाला। नवा जंडा वाल इर्द गिर्द ट्रैक्टर खड़ा है। ठीक हो गया। तो बाकी रह गई कीमत थोक दसा देना कि थोक चंगा लगे तो आके घिन सकते, देख सकते वे। कंडीशन थोड़े सामने आ गई है ट्रैक्टर की। बाकी जी कीमत है वो थोक दस देव कि जी मालिक डिमांड करेंदा पे तकरीबन इस ट्रैक्टर की। टायर तो सर सामने डिमांड इस ट्रैक्टर की तकरीबन 18.5 लाख रुपया। 8 मॉडल नंबर लगवा है, सलफ स्टार्ट मैकेनिकल चंगा। 18.5 डिमांड मौके ते जी थोड़ी 10-20 की कमी वो होवे सी। बाकी थाकू चंगा लगे तो रबता करो, आ वनो। ट्रैक्टर तुसा देगी तो बिल्कुल सुका साफ सुथरा ट्रैक्टर है। तो बाकी कई किस्म का होर भी ट्रैक्टर चाहिए हो रबता करो। सत बिस्मिल्ला जी आया नू। ये ट्रैक्टर थोड़े सामने आ गया, थोक चंगा लगे तो आ सके देख सकते वे, गिन सकते वे। बाकी ट्रैक्टर तस्लीला चेक करो। तो जिन्हें हाले तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, सब्सक्राइब तो लाइक तो फेसबुक फॉलो करो। इस नंबर पर रबता करो। आ वनो। अल्लाह हाफिज़, खुश रहो।